ओम श्री कृष्णचंद्र भगवान की जय। आप सभी को सादर नमन। मैं बटुक शुक्ला आज एक अद्भुत वर्णन आपके समक्ष रख रहा हूँ। प्रारंभ आप सभी ने सुना होगा, मातृदेवो भव पितृदेवो भव। माता और पिता का स्थान देवों के समकक्ष है, किंतु एक अद्भुत बात यह भी है कि प्रत्येक मनुष्य की एक ही माता है, एक ही माता, एक धरती माता, एक गौ माता। गौ माता परम विभूति, मनुष्य के उत्थान और मनुष्य की सुविधा हेतु गौ अब में क्या क्या देती हैं, कितनी समृद्धिवान है, और कि इसीलिए वो परम पूजनीय है। आज गौ माता की प्रार्थना आप सभी समक्ष में रजू करता हूँ। ओम विष्णुर्विष्णुर्विष्णु नमो गोभ्य श्रीमतीभ्य सौरभेभ्य एव च नमो ब्रह्मसूताभ्यश्च पवित्राभ्यो नमो नमः, पवित्राभ्यो नमो नमः। यया सर्विदं व्याप्तं, यया सर्वमिदं व्याप्तं जगत स्थावर जंगमम। अद्भुत संपत्ति છે સ્થાવર જંગમ संपत्ति। तामदेनु शिरसा वंदे, मुझसे अपना सिर नमा के उनको नमस्कार करता हूँ। तामदेनु शिरसा वंदे भूत भव्यस्य मातरम। पंचगाव समुत्पन्ना मट्यमाने महोदधौ। तासां मध्ये तु आनन्दा तस्मै देव्यै नमो नमः, तस्मै देव्यै नमो नमः। सर्वकामदुदे देवी सर्वतीर्थाभिषेचिनी। सभी तीर्थों में उत्तम अपने घर के आगे ही ये गौ माता तीर्थ है। पावनी सुरभिष्टेति देवी तुभ्यं नमो नमः, देवी तुभ्यं नमो नमः। शूरभिस्त्वं जगन्मातर् देवी विष्णुपदे स्थिता। सर्वमेदेव मयि ग्रासं मया दत्तमिमं ग्रस। विष्णु पदे स्थिता। कृष्ण गैया वगर कृष्ण નથી અને કૃષ્ણ વગર ગૈયા નથી। એક ही મોરણીના સૂરમાં ગૈયાઓનું ઢણ उनके समक्ष हाजिर हो जाता था। हैं गैया के बिना कृष्ण नहीं, कृष्ण के बिना गोपाल नहीं। सर्वदेवी मयं ग्रासं मया दत्तं मिमं ग्रसः। गावां द्रष्टा नमस्कृत्यं कुर्याच्चैव प्रदक्षिणं। प्रदक्षिणीं कृता तेन सप्तदीपा वसुन्धरा। मातरः सर्वभूतानां गावा सर्वसुखप्रद। संपूर्ण रूप से सर्वस्वरूपे मनुष्य के लिए गैया सुख रूप है, आनंदमय है, समिधि है। कृष्णं वंदे जगद्गुरुं, गोपाल कृष्ण वंदे। मातरः सर्वभूतानां गावः सर्वसुखप्रदा। बुद्धिमाकान्तां पुंसां नित्यं कार्या प्रदक्षिण। उसकी सेवा, ये परमात्मा की सेवा, अपने एक अमूल्य तत्व की सेवा है। उसकी सेवा कभी हमारे लिए निरर्थक नहीं है। ओम श्री कृष्णं वंदे जगद्गुरुं।